नहीं आई, पता नहीं कब आएगी ये। कहाँ गई थी रे? कहाँ गई थी? सहेली तो घर मेरा कभी आ रही तो और बजे रात को। अरे बाप रे, दरवाजा बंद कर लियो। ए बिटिया, गेट खोल दे। बिट्टी, खोल दे। अरे देखो इनका पगला को एक हाथ मार दे, दरवाजा बंद कर ली। खोल दे। दरवाजा क्यों बंद किया? रोने का इतना शौक है ना तो गेट खोल के आओ, दरवाजा मत बंद करो, ठीक है? भरोसा नहीं है तुम लोगों का, कुछ भी कर सकते हो। अरे रुको, बस लेके कहाँ जा रही है? पास है ना ऊपर, धूप पे डाल के आओ, ठीक है? बाउंड्री है ना, बाउंड्री पे डाल के आओ, ठीक है? जा। अरे तू तुरंत मैं डाल के आती हूँ। आजकल के बच्चों को ना भरोसा नहीं है, छतरी भी लगा सकते हैं, छत पर से भी कूद सकते हैं।